मैं सुमेर सिंह धार, समता आवाज टीवी, आवाज भारत की प्रिय दर्शकों, सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, जय हिंद, जय भारत। आज हम आपको ले चलते हैं वार्ड 31 से बसपा प्रत्याशी आसमा जी के पास। आसमा जी, आपका समता आवाज टीवी में स्वागत है। धन्यवाद। धन्यवाद जी आसमा जी, आप बसपा से पार्षद के लिए प्रत्याशी हैं? जी हाँ। अच्छा, और आपकी जो समाज और यहाँ जो आसपास के दूसरे समाज आपके साथ रह रहे हैं, वो आपका सहयोग कर रहे हैं? जी हाँ। बहुत अच्छी बात है। आपका नाम? जी आपका नाम? मोहसिन। जी मोहसिन जी, आपकी मम्मी बसपा से तैयारी कर रही हैं, क्या स्थिति चल रही है आपकी? जी, हमें सभी समाज के लोग, दलित समाज के और मुस्लिम समाज के सभी लोग सपोर्ट कर रहे हैं और हम जीत की पूरी तैयारी से लड़ रहे हैं और हम गांव का विकास के लिए सभी लोगों का हमारे साथ सहयोग है और सभी लोग हमें। जी, ये बहुत अच्छी बात है कि आप बसपा के बैनर तले और विकास की बात कर रहे हैं, नहीं तो सब लोग पैसे जेब में भरने की बात करते हैं। जी, आपकी जो पार्टी के सदस्य हैं, पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, वो सपोर्ट में आते हैं? जी, हमें सभी पार्टी के कार्यकर्ता सपोर्ट करते हैं और वो हमारे साथ पूरे जुड़े हुए हैं। और मेरी मम्मी आसमा वार्ड नंबर 31 से प्रत्याशी बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी हैं और सुमेर सिंह धार जी हमारे साथ बहुत ही अच्छी तरह हमारे सहयोग कर रहे हैं और सभी लोगों को जोड़ रहे हैं। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। यानी कि इस बार आपकी स्थिति पूरी अच्छी तरह से। अभी दर्शकों, आपने सुना है कि पार्टी के सभी कार्यकर्ता जो यहाँ जिम्मेदार पदाधिकारी हैं, वो भी इनका सहयोग कर रहे हैं और इनकी स्थिति बहुत अच्छी है, बहुत स्ट्रॉन्ग है। और हमें पूरी तरह से उम्मीद है कि आप जो है इस बार बहन जी की झोली में जो है सीट देंगे। जी हाँ, बहन जी की झोली में जरूर सीट देंगे और हम पूरा प्रयास कर रहे हैं और हमारे पदाधिकारी भी बहुत ही अच्छा, हमें गांव समाज भी बहुत ही अच्छा सहयोग कर रहा है। और जी, आप के गांव में मेयर की क्या स्थिति है? और हमारे गांव में सुनीता वर्मा जी मेयर पद पे जो हैं, उनकी भी बहुत ही अच्छी 100 के 100% वो जीत के जाएंगी। बहुत अच्छी, ये बहुत खुशी की बात है। प्रिय दर्शकों, अभी आपने सुना मोहसिन खान जी को, जो आसमा जी के सुपुत्र हैं और वार्ड 31 से ये जो है पार्षद की प्रत्याशी हैं। इनकी स्थिति बहुत अच्छी है। और मोहसिन खान जी, आपका समता आवाज टीवी में आने का बहुत बहुत शुक्रिया। धन्यवाद।